अस्सलामुअलैकुम सारे ने नवी वीडियो देखते। अज अपना जो खुरक ट्रैक्टर 135 ट्रैक्टर आ वो आया हुआ एक जगह तो मिट्टी खिंचण वास्ते, तो तुहानू उनकी परफॉर्मेंस दिखाने तो ड्राइवर नाल तुहाडी गल कराने ते चैक करदा ते इत्थों मिट्टी खिंच रहा भी तुहानू चैक करवाने अपना आ गया। ठीक है, मुंडा चला रहा ट्रैक्टर जी, कंडक्टर साहब काम खराब करने वाला बंदा। ठीक है, तो आ मुंडा लगा हुआ अपना, ठीक है, फुल स्पीड के नाल करा खिंचण वास्ते। ठीक है, तो करा खिंचण दिया जुत्ती मुंडे ने कोई नहीं पाई हुई। ठीक है, तो अंदर को तेल एवरेज भी पूछांगे अज कितनी तेल एवरेज निकली अपनी, तो बाकी चीज़ां देखते हैं। मुंडे ने करा पा लिया। लगा, ठीक है, बैक करा चलन दिया, ये मुंडे को सही चलिया नहीं गा। ठीक है, फिर भी मुंडा कोशिश करन दिया। हाथ ही पे ही रहन दे, बाहर कट एक बारी फिर गल कर दे। हाँ, ब्लेड का हाल देख लो, हाँ विंगा चिब्बा हो गया, तो तिखा शिक्का भी देख लो, पिछों देख लो, चेक कर लो। ठीक है, तो ट्रैक्टर मैं तेरे को धवाना ही मैं दसता ही। अच्छा, ठीक है, ठीक है, तो मुंडा काम करन दिया। बाकी इन्होंने तुझी परफॉर्मेंस तुम चेक करवावांगा, तेल का दसांगा कितना तेल लग चुकिया। काम चेक करो, उधरों लाई आ एक रस्सी इंजन के फ्राई व्हील के नाल ला के इतों इत्थे इतों घुमा के लै काम हो गया। चेक करवा, ओए हाथ नू ना लाई, ओ तेरी हुए गर्म है। क्या कमाल तैयार करती है।